ये 12 साल की लड़की दिन में 12,000 बार छींकती है, वो भी बिना रुके। इस लड़की का नाम कैथलीन है। एक दिन वो अचानक से छींकना स्टार्ट करती है और धीरे धीरे छींक इतनी बढ़ जाती है वो कभी रुकती ही नहीं। और आज सिचुएशन ये है कि कैथलीन हर मिनट लगभग 20 बार से ज्यादा छींकती है। और ये सिर्फ इरिटेटिंग नहीं, बहुत ही ज्यादा पेनफुल है। वो ठीक से खाना भी नहीं खा पाती है, वो पानी तक धीरे धीरे सिप सिप करके पीती है। डॉक्टर्स ने कई मेडिकल टेस्ट किए लेकिन आज तक कोई एग्जैक्ट रीजन नहीं मिला। सिर्फ इतना पता है ये टाइम के साथ और भी ज्यादा वर्स हो सकता है। इस कांस्टेंट स्नीजिंग ने उसका पूरा बचपन ही छीन लिया और कैथलीन बस एक ही चीज चाहती है, ये सब कैसे भी बंद हो जाए और वो एक नॉर्मल सी लाइफ जी पाए।